तो हेलो गाइस, आज हमारे पास है दो एक ये चीज़। तो फिर ना इन दोनों को हम अनबॉक्सिंग करेंगे। तो फिर ये वाला हम पार्ट 2 में करेंगे। पहले हम ये वाला करेंगे। तो फिर इसको यहाँ पे साइड में रख देते हैं। पहले इसको खोलते ये खुली बैग में सीजर लेकर आता हूँ। लेकर आ गया। तो फिर अभी देखते हैं कि इसके अंदर क्या है। सीजर से भी नहीं खुल रहा। वो क्या रहा है ये, थोड़ा सा तो खुला। अभी इससे मैं पूरा ही काट देता हूँ। हाँ, इसके अंदर कुछ है। कुछ भी नहीं है इसके अंदर। एक बार देखता हूँ कुछ है क्या। नहीं है इसके अंदर कुछ भी। क्या है यहाँ पे तो लिखा है कि सरप्राइज गिफ्ट इंसर्ट। यहाँ पे तो कुछ भी नहीं है। ये तो बस पफ है। सो बाय गाइस, मिलते हैं अगली वीडियो में। तब तक के लिए बाय।